أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها أَلَمْ يَأْتِكُمْ رُسُلٌ مِّنكُمْ يَتْلُونَ عَلَيْكُمْ آيَاتِ رَبِّكُمْ وَيُنذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا قَالُوا بَلَى وَلَكِنْ حَقَّتْ كَلِمَةُ الْعَذَابِ عَلَى الْكَافِرِينَ قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم ان آیات بینات کا ترجمہ سماعت فرمائیں اور ہانکے جائیں گے کفار جہنم کی طرف گروہ در گروہ جب اس کے پاس آئیں گے تو کھول دیے جائیں گے اس کے دروازے اور پوچھیں گے ان سے دوزخ کے پہرے دار کیا نہیں آئے تھے تمہارے پاس پیغمبر تم میں سے جو پڑھ کر سناتے تمہیں تمہارے رب کی آیتیں اور ڈراتے تمہیں اس دن کی ملاقات سے کہیں گے بے شک آئے تھے لیکن ثبت ہو چکا تھا لوح محفوظ میں عذاب کا حکم کفار پر اور لے جایا جائے گا انہیں جو ڈرتے رہے تھے عمر بھر اپنے رب سے جنت کی طرف گروہ در گروہ حتیٰ کہ جب وہ وہاں پہنچیں گے اور جنت کے دروازے پہلے ہی کھول دیے گئے ہوں گے تو کہیں گے انہیں جنت کے محافظ تم پر سلام ہو تم خوب رہے پس اندر تشریف لے چلو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اور خوشبخت کہیں گے ساری تعریف اللہ کریم کے لیے جس نے پورا فرمایا ہمارے ساتھ اپنا وعدہ اور وارث بنا دیا ہمیں اس پاک زمین کا اب ہم ٹھہریں گے جنت میں جہاں جہاں چاہیں گے پس کتنا عمدہ اجر ہے نیک کام کرنے والوں کا اور اے حبیب آپ دیکھیں گے فرشتوں کو حلقہ باندھے کھڑے ہوں گے عرش کے ارد گرد اور تسبیح پڑھ رہے ہوں گے اپنے رب جلیل کی حمد کے ساتھ اور فیصلہ کر دیا گیا ہوگا ان کے درمیان حق کے ساتھ اور کہا جائے گا سب تعریف اللہ کے لیے ہیں جو رب العالمین ہے اللہ کریم ہمارے دلوں کو قرآن کی آیات بینات سے منور فرمائے
بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین وازواجہ الطاہرات امہات المؤمنین واصحابہ الہادین المہدیین واولیاء امته وعلماء ملته اجمعین اللہم صل وسلم وبارک علی سیدنا ومولانا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم۔ معزز سامعین و ناظرین، ایک مرتبہ پھر درس حدیث پاک کے خوبصورت عنوان کے ساتھ حاضر خدمت ہوں۔ الکرم سٹڈی سرکل آپ سب کی دعاؤں اور محبتوں سے بڑی کامیابی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے، اور مرکزی دارالعلوم محمدیہ غوثیہ بیرہ شریف سے یہ پیغام محبت پوری دنیا تک ارسال کیا جا رہا ہے۔ رمضان المبارک شروع ہوا چاہتا ہے، یہ محبتوں، رحمتوں اور مغفرتوں بھرا مہینہ آج سے اس کا آغاز ہو رہا ہے، اور آج رمضان المبارک کی یہ پہلی شام ہے۔ آئیے آج کی حدیث پاک میں ان الفاظ کو آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں جو حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ماہ شعبان کے آخری دن اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کو ارشاد فرمائے تھے۔ حدیث پاک میں ہے اور صحیحین میں یہ حدیث موجود ہے، متفق علیہ روایت ہے، اور صحابی حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، اور یہ میں ترمذی شریف کے الفاظ پڑھ رہا ہوں۔ خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی آخر یوم من شعبان، ہمارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کے آخری دن خطبہ ارشاد فرمایا، اور یہ خطبہ استقبال رمضان کا خطبہ ہے۔ آئیے وہ نور بھرے لفظ اپنے دلوں میں اتارتے ہیں جو سرکار مدینہ راحت قلب و سینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی دن کو ارشاد فرمائے تھے۔ سب سے پہلے ارشاد فرمایا، ایوہ الناس قد اذلکم شہر عظیم مبارک، اے لوگو تمہارے اوپر ذو فگن ہو گیا ہے ایک ایسا مہینہ جو بڑی عظمتوں والا اور بڑی برکتوں والا ہے۔ شہر فیہ لیلۃ خیر من الف شہر، یہ ایسا مہینہ ہے جس میں ایک ایسی برکتوں والی رات ہے جو ہزار مہینوں سے اپنی عظمت، رفعت اور قدر و منزلت کے اعتبار سے بلند ہے، بس اس رات کو اس مہینے میں تلاش کرو۔ شہر جعل اللہ صیامہ فریضۃ وقیام لیلہ تطوعا، ارشاد فرمایا یہ وہ مہینہ ہے جس کے دن میں روزہ رکھنے کو اللہ رب العزت نے فرض قرار دیا ہے، اور جس کی رات میں نوافل پڑھنے کو اللہ رب العزت نے تمہارے لیے عظیم نفلی عبادت بنا دیا ہے، پس روزے بھی رکھو اور راتوں کو اٹھ اٹھ کے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں حاضری بھی دو، سجدے بھی کرو، تاکہ تمہیں رمضان المبارک کی صحیح برکتیں میسر آ سکیں۔ من تقرب فیہ بخصلۃ من الخیر کان کمن ادا فریدۃ فی ما سواہ، کیا خوبصورت ارشاد پاک ہے۔ ارشاد فرمایا، اے میرے غلاموں، تم میں سے جو بندہ رمضان کے دنوں میں کوئی بھی نفلی عبادت یا نفلی صدقہ کرے گا، اس کو ایک فرض کا ثواب دیا جائے گا، یعنی اس مہینے میں جو نفل پڑے گا اسے فرض کا ثواب ملے گا۔ ومن ادا فریدۃ فیہ کان کمن ادا سبعین فریدۃ فی ما سواہ، اور جو اس میں کوئی ایک فرض پڑے گا اس کو 70 فرض پڑھنے جتنا ثواب عطا کیا جائے گا۔ گویا اللہ رب العزت کی رحمت چھم چھم برسنا شروع ہو جاتی ہے، اور جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور شیطانوں کو زنجیروں میں جکڑ دیا جاتا ہے، اور بہاروں کو اذن عام ہو جاتا ہے، اور اللہ رب العزت کی رحمتیں لوگوں کے سینوں میں داخل ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ پھر ارشاد فرمایا، ہوا شہر الصبر والصبر ثوابہ الجنہ، یہ صبر کا مہینہ ہے اور صبر کا ثواب جنت ہے، کہ جنت کی نوید ملتی ہے۔ وہو شہر المواسات، یہ غم گساری اور داد رسی کا مہینہ ہے،
इसमें इंसान अपने गरीब मुसलमान भाइयों का ख्याल रखता है, दूसरों को अपने दस्तरखान में शरीक करता है और अपने दस्तरखान में वसत ले के आता है, तो गोया ये गम गुसारी और दाद रसी का महीना है। तो जो इस महीने में भी गम गुसारी ना कर सके, दाद रसी ना करे, दूसरों की सपोर्ट ना करे, वेलफेयर का कोई काम ना करे, तो उसने भी रमज़ानुल मुबारक का सही तरीके से हक अदा ना किया। आजकल बाज़ लोग रमज़ानुल मुबारक में भी ज़खीरा अंदोज़ी करते हैं, सिर्फ़ अपने पेट पे हाथ मारते हैं, सिर्फ़ अपने घर का किचन जो है उसका ख्याल करते हैं। हमें रमज़ानुल मुबारक में, ख़ास तौर पे इस महीने में जबकि इस दफ़ा वबा हर तरफ फैली हुई है और ख़तरे उमड़े हुए हैं और लोगों की जानों को ख़तरा है, तो ये हमारे लिए ज़रूरी है कि इस महीने में हम गम गुसारी और दाद रसी का सबूत देते हुए अपने इर्द गिर्द के पड़ोसियों का, अपने महल्ले वालों का, अपने शहर वालों का ख्याल रखें और जितना हमसे हो सकता है हम वेलफेयर और चैरिटी के काम करें ताकि हमें भी इस गम गुसारी और दाद रसी का सवाब मिल सके। फिर इरशाद फरमाया व शहरुन युजादु फीहि रिज़्कुल मुमिन, ये ऐसा महीना है जिसमें बाकी 11 महीनों से बढ़ के एक बंदा मोमिन के रिज्क में इजाफा कर दिया जाता है, उसमें बरकत डाल दी जाती है और हम ये महसूस करते हैं। और इंशाअल्लाह इस दफ़ा जितनी भी तंगी क्यों ना रहे, मैं पूरे वसूक से कहता हूँ जो रमज़ानुल मुबारक में इस यकीन से दाखिल हो रहे हैं कि ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशखबरी अता फरमाई है, आप देखेंगे कि इस महीने में कैसे रिज्क में वसत आती है, किस तरह लोगों के दस्तरखान पर वो फल अता होते हैं जो सारा साल कई लोगों को खाने के लिए नहीं मिलते। इस महीने के अंदर सहर हो या अफ्तार हो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी नेमतों से नवाजता है, क्यों ना नवाजे, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह खुशखबरी अता फरमाई युजादु फीहि रिज़्कुल मुमिन, कि इसमें मोमिन के रिज्क में इजाफा कर दिया जाता है। मन फत्तरा फीहि साइमन कान मग़फिरतन लिज़ुनूबिही व इत्क़ु रक़बतिही मिनन नार व कान लहू मिस्लु अज्रिही मिन ग़ैरि अन युनक़स मिन अज्रिही शै। ये एक और खुशखबरी अता फरमाई, फरमाया मेरा जो उम्मती, मेरा जो गुलाम इस महीने में किसी मुसलमान भाई को एक रोज़ा इफ्तार करवाएगा उसे तीन अजर मिलेंगे। पहला अजर ये मिलेगा कि उसके तमाम गुनाहों को बख्श दिया जाएगा सिर्फ एक रोज़ा इफ्तार करवाने के सबब। वइत्क़ु रक़बतिही मिनन नार, और उसकी गर्दन को जहन्नुम की आग से आज़ादी का परवाना अता कर दिया जाएगा, और उसको भी उतना ही सवाब मिलेगा जितना सवाब रोज़ा रखने वाले को मिलेगा। यानी जो बंदा किसी दूसरे को रोज़ा इफ्तार करवाएगा उसको पूरे उसके रोज़े का सवाब भी मिलेगा और अपने रोज़े का सवाब भी मिलेगा। और फिर इरशाद फरमाया, सहाबा किराम ने जब यह सुना तो एक सहाबी खड़े हो गए, अर्ज़ करने लगे या रसूल अल्लाह लैसा कुल्लुना यजिदु मा युफ्तिरु बिहिस्साइम, या रसूल अल्लाह हम में से कुछ गरीब हैं, कुछ कंगाल हैं, कुछ लोगों के पास इतना पैसा नहीं है कि वो किसी दूसरे मुसलमान भाई को रोज़ा इफ्तार करवा सकें, तो फिर वो इस खुशखबरी और बशारत में कैसे शरीक हो सकते हैं। तो वो पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप भी एक दफ़ा दुरूद पाक पढ़ लीजिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने क्या खूबसूरत खुशखबरी अता फरमाई, फरमाया युअतिल्लाहु हाज़ा सवाबा मन फत्तरा साइमन अला तमरतिन औ शिरबत माइन औ मुज़्क़त लबनिन, फरमाया इसमें ज़्यादा पैसे होना ज़रूरी नहीं है, इसमें दस्तरखान की ज़्यादा वसत ज़रूरी नहीं है, बल्कि फरमाया मेरे उस उम्मती को भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रोज़े की इफ्तारी का सवाब अता फरमाएगा जो किसी को इफ्तार करने के लिए एक खजूर दे दे या एक घूंट पानी दे दे या एक घूंट दूध दे दे रोज़ा इफ्तार करने के लिए, उसे भी रोज़े के इफ्तार करवाने का पूरा अजर और सवाब जो है वो दिया जाएगा। तो आप इस बात को यकीनी बनाएं कि हर रोज अपने रिज्क में से कुछ थोड़ा सा गरीबों को, मोहताजों को, अपने पड़ोसियों को, अपने महल्ले वालों को उसमें शामिल करते रहें ताकि रमजानुल मुबारक का ये अजीम अजर व सवाब हमें मिलता रहे। और आखिरी हदीस के हिस्से में इरशाद फरमाया मशहूर जुमला वहुवा शअरुन अव्वलुहु रहमा व औसतुहु मग़फ़िरा व आखिरुहु इत्क़ुम मिनन नार, फरमाया ये वो महीना है जिसके पहले 10 दिन अल्लाह की रहमत की नवीद लेके आते हैं, दूसरा अशरा अशरा मग़फ़िरत है, और तीसरे अशरे के अंदर जहन्नुम की आग से अल्लाह के बंदों को आज़ाद
किया जाता है। तो आइए रहमतें समेटिए, मगफिरतें जो हैं उनकी नवीद लीजिए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जहन्नुम की आग से आज़ादी का परवाना हासिल कीजिए, क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया महरूम हो गया वो शख्स जिसको रमज़ान का महीना भी मिले और उसके बावजूद वो अपने लिए मगफिरत हासिल न कर सके। वस्तक्सिरू फीह मिन अरबा खिसाल, आका नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया चार चीज़ों का रमज़ान के इन दिनों में इल्तिज़ाम करना, चार काम ज़रूर करना। दो काम ऐसे हैं जिनसे तुम्हारा रब राज़ी होगा और दो काम ऐसे हैं जिसका तुम्हें बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुँचेगा। सहाबा ने अर्ज़ किया वो कौन से दो काम हैं जिनसे अल्लाह ताला राज़ी होगा? फरमाया इस महीने के अंदर कसरत से ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह इस कलमे का विर्द करना, और दूसरा फरमाया कसरत से इस महीने में इस्तिग़फार करते रहना। तो आप इस्तिग़फार की तस्बीह हर नमाज के बाद पढ़ते रहें और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इस पाक कलमे का विर्द करते रहें ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। और वो दो काम जिनका हर उम्मती को फ़ायदा पहुँचेगा, फरमाया जन्नत का सवाल करते रहना और दोज़ख से पनाह मांगते रहना, यानी दुआएँ करते रहना। तो इस महीने में सहरी के अंदर ताखीर, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। इफ्तार में जल्दी करना, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। कुरान पाक, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाकी दिनों में इतना कुरान की तिलावत वैसे ज़्यादा फरमाते थे, लेकिन जब रमज़ानुल मुबारक आता तो दो दफ़ा हज़रत जिब्राईल अमीन से कुरान का दौर किया करते, तरावी का एहतमाम फरमाते। आइए कमरे हिम्मत कस लीजिए और तैयार हो जाइए, हालात जैसे भी हों, जिनकी सेहत अच्छी है वो मस्जिद में बा एहतमाम तरावी की नमाज में सोशल डिस्टेंसिंग रखते हुए तमाम तर एहतियातों को मलहूज रखते हुए हाजिर हों। पाकिस्तान में हम पे ये अल्लाह का फजल हुआ है कि बाकी बहुत से ममालिक में मस्जिदें बंद हो चुकी हैं, लेकिन पाकिस्तान में उलमाए किराम के साहिब फैसले और उनकी दानिशमंदी की वजह से ये फैसला हुआ है कि सोशल डिस्टेंसिंग भी बरकरार रहेगी, एहतियात भी मलहूज रहेगी और हम लोग साथ साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में हाज़िरी भी देते रहेंगे। तो जो सेहतमंद हैं वो हाज़िरी दें, मास्क का इस्तेमाल करें, तरावी की नमाज अदा करें, कुरान पाक की कसरत से तिलावत करें, और जो मरीज हैं या बुजुर्ग हैं या जो है वो नकाहत और कमजोरी महसूस करते हैं या जिनको खांसी नज़ला जुकाम या इस तरह का कोई आर्ज़ा है, वो अपने घरों में इसलिए ना बैठ जाएं कि अब हम तो बीमार हैं, बल्कि अपने घरों में मस्जिद बना लें, अपने घरों में तरावी का एहतमाम करें, कुरान पाक पढ़ें और तुम्हारा घर ही मस्जिद बन जाए और ये पूरा महीना ऐसे गुजारें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात हमसे राज़ी हो जाए। इन्हीं अल्फाज के साथ इजाज़त चाहता हूँ। व आखिर दावाना अनिल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज्जज सामईन व हाज़रीन, तफसीर ज़ियाउल कुरान की रोशनी में अकीदा तौहीद का बयान जारी है और तफसीर ज़ियाउल कुरान की मुख्तलिफ़ बहसें ऐसी हैं कि जिनका बयान इस अकीदे की तफहीम के लिए हमारे लिए नहायत मुफीद साबित होगा, लेकिन आज की इस नशिस्त में मौजूदा हालात के मुताबिक एक अहम मसले पर गुफ्तगू मकसूद है और वो मसाला ऑनलाइन जमात का मसला है। हुज़ूर ज़ियाउल उम्मत रहमतुल्लाहि तआला की तालीमात से हमें ये नुक्ता भी मिलता है कि इस्लाम ने सिर्फ मुख्तलिफ मसाइल को बयान ही नहीं किया बल्कि साथ ही साथ अहकाम की हिकमतें भी बयान कर दीं, जिनसे वो रहनुमा असूल हमें हासिल होते हैं जिनकी रोशनी में हम किसी भी दौर में पैदा होने वाले मसाइल का हल तलाश कर सकते हैं। बहसियत मुसलमान हम हदायत रब्बानी और सुन्नत नबवी के पाबंद हैं और हम किसी मसले की तलाश में अकल के बेलगाम घोड़े नहीं दौड़ाते और ना ही अपनी ख्वाहिशात नफसानी के मुताबिक मसाइल का हल तलाश करना इज्तिहाद कहलाता है,
बल्कि इज्तिहाद और कयास और अकल के मुताबिक हर दौर की ज़रूरियात के मसाइल हल करना ये शरीयत नबवी के ताबे है, कुरान और हदीस के ताबे है। सबसे पहले मैं वो वजूहात बयान करूँगा जिनकी बिना पर ऑनलाइन जमात का तसव्वुर दुरुस्त नहीं है। उसके बाद बाजमात नमाज की हिकमतें और आखिर में मैं ये अर्ज़ करने की कोशिश करूँगा कि बज़ाहिर तो ये समझा जाता है कि ऑनलाइन जमात का तसव्वुर एक सहूलत दे रहा है, लेकिन हकीकत में ये दिक्कत और मशक्क़त का काम है और आसान काम को मुश्किल बना रहा है। तो वो वजूहात जिनकी बिना पर ऑनलाइन जमात का तसव्वुर दुरुस्त नहीं है और शरीयत में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है, उनमें से पहली वजह यह है कि जमात का तसव्वुर इज्तमाईयत के साथ वाबस्ता है और बाजमात नमाज उसी वक़्त मुमकिन है कि जब एक ही जगह पर एक ही मुकाम पर इमाम और मुक्तदी जमा हों और उनके दरमियान कोई ऐसा फासला मौजूद ना हो जो जमईयत को ख़त्म कर दे। फ़िक़्ह की किताबों में सफ़ों के मुत्तसिल होने के असूल ज़वाबत तफसील के साथ बयान किए गए हैं कि कितना फासला हो तो जमात हो जाती है और किस जगह पे कितना फासला हो तो जमात नहीं होती। इसकी तफसीलात फ़िक़्ह की कुतुब में मौजूद हैं और अक्ल भी इसी बात को तस्लीम करती है कि जमात तभी कहा जाएगा जब लोग एक जमईयत की सूरत में एक मकान में मौजूद होंगे। पूरे मुल्क में मतफर्रक तौर पर घरों में कहीं पर भी दफातर में लोग टोलियों की सूरत में इनफरादी सतह पर मौजूद होंगे तो ना ही उनका इमाम के साथ कोई राबता होगा और ना ही उनकी सफ़ें आपस में मिली हुई होंगी और इसको कोई भी जी शोर इंसान इसको जमात नहीं कह सकता। इस इफ्तराक को इन बिखरी हुई टोलियों को कोई शख्स भी जमात नहीं कह सकता। तो जमात उसी वक़्त होती है जब एक जमीयत का तसव्वुर हो और एक इमाम के पीछे एक ही जगह पर जमात अदा की जाए। मुख्तलिफ जगहों में बिखरे हुए लोग जो इमाम से भी मीलों के फासले पर हों और आपस में भी उनका कोई इत्तेसाल ना हो वो जमात नहीं कहलाती। ये तो अकल में आने वाली बात है। और दूसरी इसकी बहुत अहम वजह यह है कि इमाम के बग़ैर जमात का कोई तसव्वुर नहीं है और इमाम एक इंसानी वजूद है और सिर्फ इंसानी वजूद ही नहीं बल्कि उसकी अपनी शरायत है। मुसलमान होने के अलावा भी कई शरायत हैं, जब वो पाई जाएँ तो कोई शख्स इमामत का अहल होता है। और ऑनलाइन जमात में आपका इमाम कौन होगा? कोई ना कोई डिवाइस इमाम के तौर पर हमारे पास मौजूद होगी, क्योंकि डिवाइस के बग़ैर और नेट के बग़ैर और नशरियात के बग़ैर इमाम के साथ राबता मुमकिन ही नहीं है। और इमाम मीलों की दूरी पर मौजूद होगा, लिहाजा वो इमाम जो असली और हकीकी इमाम है उसके साथ राबते की सूरत वो डिवाइस है जो हमारे सामने मौजूद होगी। तो गोया जिसकी हम इक्तदा कर रहे हैं वो इंसानी वजूद वाला इमाम नहीं बल्कि एक डिवाइस की इक्तदा कर रहे हैं। और वो डिवाइस भी हमारे पास मौजूद हो वक्त मुकर्ररा पर और फिर नशरियात की कोई सूरत मौजूद हो और फिर जो मुक्तदी हैं उनके पास भी वो सहूलत मौजूद हो कि वो उन नशरियात से इस्तेफादा कर सकें। तो जो डिवाइस आपके सामने होगी, हाँ वो LED हो, हाँ वो TV स्क्रीन हो, हाँ वो मोबाइल हो, वो आपका इमाम होगा। और इमाम की हरकत सकनात आपको जिस चीज़ से नज़र आ रही होंगी वो कोई इंसानी वजूद नहीं होगा, वो एक मुतहर्रिक तस्वीर है और मस्नूई आवाज़ है। आप तसव्वुर करें कि आपके पास वो LED मौजूद है और उसको आपने किबला रुख नसब किया हुआ है और आप उसकी इक्तदा कर रहे हैं, तो एक मुतहर्रिक तस्वीर की इक्तदा ये बुतपरस्ती के मुशाबे तो हो सकती है, ये आपका इमाम नहीं है। और फिर ये ऐसा इमाम है जो आपकी जेब में भी हो सकता है और वक्त मकर्रा पर आप उसे अपने सामने रख कर उसकी इक्तदा कर लें, तो ये तो एक मजाक बन गया, ये इमाम तो ना हुआ।
तो लिहाजा इमाम का वजूद जमात के लिए ज़रूरी है और इसके बगैर जमात का कोई तसव्वुर मौजूद नहीं है। अब वो वजूहात जिसकी बिना पर जमात को मशरू किया गया या बाजमात नमाज की हिकमतें क्या हैं, सामईनो नाजरीन किराम, हजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम जो दीन लेकर आए उसके हर हुक्म में हिकमतें हैं। जब भी बाजमात नमाज अदा की जाएगी तो उसमें एक इत्तेहाद व इत्तेफाक का तसव्वुर होगा, उसमें मुसावात का दर्स होगा, एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद व अयास के मिस्दाक, अमीर और गरीब, छोटा और बड़ा, रंग नस्ल ख़ानदान की तमीज़ के बग़ैर एक दफ्तर का मालिक और एक चौकीदार एक ही सफ में शाना बशाना खड़े होंगे तो ये जो तबकाती तजादात हैं ये ख़त्म हो जाएंगे, तकब्बुर और गरूर मिट जाएगा और हर एक को ये शऊर पैदा होगा कि अल्लाह की बारगाह में कोई किसी से बरतर नहीं, अगर बरतरी हासिल है तो वह सिर्फ़ तकवा की वजह से हासिल है। और फिर जब बाजमात नमाज अदा की जाती है तो इज्तमाईत का ऐसा शऊर बेदार होता है कि हम एक दूसरे के साथ अटैच होते हैं, मुलाकात करते हैं, भाईचारा कायम होता है और बाहमी तआवुन की एक फ़िज़ा पैदा होती है, एक दूसरे के हालात से आगाही होती है। पता चलता है कि आज हमारा फलां भाई मस्जिद में नहीं आया तो उसको क्या मसला है, वो बीमार हो गया है, उसको कोई और परेशानी लाया क्या। हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम भी सहाबा से पूछा करते थे कि आज फलां सहाबी नमाज में मौजूद नहीं है, वो हाजिर नहीं हुए, तो फिर उनकी जो हाजत होती थी वो पूरी की जाती थी। तो बाजमात नमाज हमारी इज्तमाईयत के लिए और जमीयत के लिए और इत्तेहाद व तआवुन के लिए, बाहमी मोहब्बत के लिए बहुत ज़रूरी है और एक हसीन माशरती रवायत भी है। तो ऑनलाइन जमात के तसव्वुर से ये सारी चीज़ें ज़मीन बोस हो जाती हैं, इनका तसव्वुर ख़त्म हो जाता है और वह हुस्न जो जमात का था और जो मकसद था जमात का वो फोत हो गया। और इज्तमाई इबादत जिसमें बहुत से नेक लोग भी शामिल होते हैं और अल्लाह ताला उनकी बरकत से हम जैसे गुनाहगारों की नमाज भी कबूल करता है, उसका तसव्वुर भी ख़त्म हो गया। और आखिर में मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि बज़ाहिर तो ये समझा जा रहा है कि हम बड़े जिद्दत पसंद हैं, इस दौर में साइंस ने बड़ी तरक्की कर ली है, हमारे पास टेक्नोलॉजी मौजूद है और हम इस सहूलत से क्यों ना फ़ायदा उठाएं और हम पत्थर के दौर में क्यों रहें और हम क्यों अपने आप को पसमानदा रखें, इस सहूलत से फ़ायदा उठाकर हम अपने दीन को जिद्दत के साथ हम आहंग कर दें और यह सहूलत आवाम तक पहुँचाएँ। लेकिन हकीकत में ये सहूलत नहीं है बल्कि मशक्क़त और दिक्कत है। और इसकी दिक्कतें और इसकी मशक्क़तें और मुश्किलात क्या हैं, सबसे पहली बात तो ये है कि ये उज़र की हालत में ऑनलाइन जमात का एक तसव्वुर पेश किया गया है, जबकि शरीयत ने मज़ूर को रुख्सत दी है वो जमात में शामिल ना हो, वो घर बैठे ही नमाज अदा कर ले। तो जब एक चीज़ का मुतालबा ही शरीयत ने नहीं किया और जो शख्स शरअन मज़ूर है उसे इजाज़त दी कि वह अकेला घर में नमाज अदा कर ले, तो उसे इस तकल्लुफ़ में क्यों मुब्तला किया जा रहा है कि वह ऑनलाइन जमात के नमाज अदा करे। तो इस तरह हमने कोई दीन की खिदमत नहीं की, किसी मुक्तदी को सहूलत नहीं फराहम की, बल्कि शरीयत में एक नया तसव्वुर कायम करके अपनी अना को तस्कीन दी है। तो शरअन जो मज़ूर है उसको शरीयत ने पाबंद ही नहीं किया कि वह जमात के साथ नमाज अदा करे, और अगर आप उस मज़ूर को जो शरण मज़ूर है बाजमात नमाज के साथ नमाज अदा करने का पाबंद करेंगे तो फिर क्या होगा कि सबसे पहले उसे जो शरीयत ने यह सहूलत दी है कि वो वक्त में किसी भी लम्हे नमाज अदा कर ले, वो एक वक्त में नमाज अदा करने का पाबंद हो जाएगा जब वो ईमान सदर में जमात का टाइम हो जाएगा। एक नमाज का टाइम अगर बिलफर्ज तीन घंटे है तो वो शख्स तीन घंटों में किसी भी लम्हे नमाज अदा कर सकता है, लेकिन सबसे पहले उसे ये मशक्क़त होगी कि वो उस जमात के टाइम का और वक्त का पाबंद हो जाएगा। फिर ये जो ऑनलाइन जमात है ये घर बैठे आप तक नहीं पहुंच जाएगी, बल्कि इसको नशर करने के लिए कोई ना कोई चैनल इस्तेमाल करना पड़ेगा और ईमान सदर में वो तमाम मीडिया टीम का होना ज़रूरी होगा और तमाम कैमरे और तमाम वो मवासलाती निज़ाम का होना ज़रूरी होगा जो नशरियात को बराह रास्त नशर कर सके, जमात को बराह रास्त आप तक पहुँचा सके। तो ये भी एक तकल्लुफ़ की बात हो गई। फिर मुक्तदी के पास भी उसके साथ जुड़ने के लिए, कनेक्ट होने के लिए कोई ना कोई डिवाइस और साथ ही साथ मवासलती निज़ाम, हाँ वो चैनल की सूरत में हो, केबल की सूरत में हो या इंटरनेट की सूरत में हो, तो ये सारे के सारे तकल्लुफात आपको करने पड़ेंगे उस शख्स के लिए जिसे शरीयत ने ये इजाज़त दी है कि तुम्हारे ऊपर जमात में शामिल होना ज़रूरी नहीं है, तुम घर बैठ कर नमाज अदा कर लो।
तो ये सारी की सारी मशक्क़तें दीन में जिद्दत के नाम पर पैदा की जा रही हैं और लोगों को ये बावर कराया जा रहा है कि दीन में इज्तिहाद का दरवाज़ा खुला हुआ है और हम अकल के घोड़े दौड़ा कर दीन में नई नई चीज़ें पैदा कर सकते हैं और वो शरीयत के मुताबिक हैं, हालांकि ये दीन में नई इजादात के मुतरादिफ है। इल्मी हवालों से और शरी हवालों से बहुत सी बातें इसके बारे में उलमा ने की हैं, मजामीन लिखे हैं, लेकिन मैं यहाँ पर अवाम के मुताबिक, उनकी अकल के मुताबिक और उनके शऊर के मुताबिक मैंने चंद चीज़ें बयान की हैं जो हर एक की समझ में आने वाली बातें हैं कि जब हम बाजमात नमाज का इस तरह इनकार करेंगे तो ये एक तो शरान भी ममनू है, अकलन भी ममनू है और इसमें कोई सहूलत और आसानी नहीं है बल्कि इसमें उल्टा नुकसान है और दिक्कत और मशक्क़त है। अल्लाह ताला हमें सही तौर पर अहकाम शरीयत को समझने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ी नस्तफा, खुसूसन सय्यदिना व मौलाना मलजाना व मअवाना मुहम्मदिनिल मुस्तफा व अला आलिहिल मुज्तबा व औलियाइहित तुका वन नुका। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमा कानल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम वहुम यस्तग़फिरून। सदकल्लाहु मौलानल अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ व मुहतरम सामीनो नाज़रीन, मरकज़ इल्म इरफ़ान दारुल उलूम हमदिया ग़ौसिया बेरा शरीफ के मुक़द्दस माहौल से प्रोग्राम तरबियत व तज़किया के साथ बारे दिगर आपकी ख़िदमत में हाज़िर हैं और हम आपके समीमे कल्ब से मशकूर हैं कि आप हमारे इस प्रोग्राम को देखते भी हैं और हमारी हौसला अफज़ाई फरमाते हैं। खल्लाक़ आलम आपके इन मुक़द्दस जज्बात को अपनी बारगाह आलिया में कबूल फरमाए और हमें दीन इस्लाम के ऊपर इस्तिकामत और साबित कदमी अता फरमाए। हमारी आज की गुफ्तगू का मौजू है तौबा। तौबा का सादा सा मफहूम है रजू करना, बंदे का गुनाहों की ज़िंदगी से मुंह मोड़कर अल्लाह की बारगाह में रजू करना। अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया है, वमा कानल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम वहुम यस्तग़फिरून। अल्लाह करीम की शान रहमत के ये ख़िलाफ़ है कि उसके बंदे उसकी बारगाह में आएं, आंसू बहाएं, झोली फैलाएं, घुटने टेकें, माथा रगड़ें और निदामत व शर्मिंदगी का इजहार करें और अल्लाह उन बंदों के ऊपर अजाब नाजल करें। यानी तौबा एक ऐसा अमल है जो अल्लाह करीम के गज़ब की आग को उसकी रहमत के फूलों में तब्दील फरमा देता है। कुरान मुकद्दस में बार बार इस मौजू को अल्लाह करीम ने बयान फरमाया है। हुक्मन इरशाद फरमाया, तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। ए ईमान वालो, अल्लाह की बारगाह में सच्ची तौबा करो। एक मकाम पर फरमाया, अफला यतूबूना इलल्लाहि वयस्तग़फिरूनहु वल्लाहु गफूरुर रहीम। मेरे बंदे मेरी बारगाह की तरफ तौबा क्यों नहीं करते और मुझसे इस्तिग़फ़ार तलब क्यों नहीं करते। फिर अपनी शान को बयान करते हुए इरशाद फरमाया, ग़ाफिरुज़्ज़म्ब वक़ाबिलुत्तौब। वो गुनाहों को माफ़ फरमाने वाला, तौबा को कबूल करने वाला। तो तकरीबन कुरान करीम के कुछ 100 के करीब ऐसे मकामात हैं जिन मकामात में अल्लाह करीम ने अपने बंदों को अपनी जानिब रजू करने का हुक्म इरशाद फरमाया है। हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के महबूब सहाबी हज़रत सैयदुना मुआज़ इब्न जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बारगाह मुस्तफ़ा में अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मत तौबतुन नसू। ए आका दो जहाँ, सच्ची तौबा क्या है? हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ए मुआज़, तौबा ये है कि अन यंदमल अब्दु अलज़्ज़म बिल्लज़ी असाबा फयअतज़िरु इलल्लाहि ताला
ثُمَّ لَا يَعُودُ إِلَيْهِ كَمَا لَا يَعُودُ اللَّبَنُ إِلَى الدَّرْعِ۔ حضور نے فرمایا، اے معاذ، سچی توبہ یہ ہے کہ بندہ اس گناہ کے اوپر شرمندگی کا اظہار کرے جو انجانے میں اور غفلت میں وہ کر بیٹھا ہے، پھر اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرے، پھر اس گناہ کی طرف پلٹ کے کبھی دیکھے بھی نہ، جس طرح کہ کسی جانور کے تھنوں سے دوہا گیا دودھ واپس نہیں جاتا، اسی طرح انسان اگر اس گناہ کی طرف واپس نہ جائے تو یہ سچی توبہ ہے۔ پھر سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، التائب من الذنب کمن لا ذنب له، گناہ سے توبہ کرنے والا ایسے ہے جیسے اس کے نام اعمال میں کوئی گناہ ہے ہی نہیں، اور کرم بالائے کرم یہ کہ خلاق عالم نے ارشاد فرمایا، الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، یہ وہ بندے جو اللہ کریم کی بارگاہ میں صدق دل سے توبہ کرتے ہیں، نہ صرف یہ کہ اللہ کریم ان کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے بلکہ ان کے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دیا جاتا ہے۔ پھر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما من صوت احب الى اللہ تعالی من صوت عبد مذنب تائب یقول یا رب فیقول الرب لبیک یا عبدی لبیک یا عبدی لبیک یا عبدی۔ حضور نے فرمایا، اللہ کریم کے نزدیک اس سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ آواز کوئی نہیں ہے کہ گناہگار بندہ گناہوں سے تنگ آ کر، غفلت کی زندگی سے تنگ آ کر، اپنے رب کے حریم ناز میں جائے اور سجدہ کر کے یہ عرض کرے، مالک، میں گناہوں کی زندگی سے تنگ آ چکا ہوں، تو ہی گناہوں کو معاف فرمانے والا ہے۔ تو جواب اللہ کریم ارشاد فرمائے گا، میرے بندے بول، سل ما ترید، جو تو سوال کرے گا تیرے سوال کو پورا کیا جائے گا۔ اور فرشتوں کو اللہ کریم گواہ بنا کے فرماتا ہے، اشہدو یا ملائکتی انی قد غفرت لہ، کہ اے میرے فرشتوں گواہ ہو جاؤ کہ میں نے اس بندے کو معاف کر دیا۔ تو یہ کتنا بڑا کرم ہے، کتنا بڑا احسان ہے کہ اللہ کریم اپنے گناہگار بندوں کو فقط اس بنا پر کہ ان میں ندامت کا اور شرمندگی کا جذبہ پیدا ہوتے ہی اللہ کریم ان کو معاف فرما دیتا ہے۔ اور کسی نے کہا کہ رحمت حق بہا نمی جوید، رحمت حق بہا نمی جوید، اللہ کی رحمت بندے سے مقدار کا مطالبہ نہیں کرتی بلکہ اللہ کی رحمت بہانے تلاش کرتی ہے کہ کسی طریقے میرا بندہ گناہوں کی زندگی سے واپس آ کے میرے حریم ناز میں آ جائے۔ اور پھر ایک مقام پہ فرمایا، ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم وکان اللہ شاکرا علیما، کہ اللہ کریم تمہیں عذاب دے کے کیا کرے گا اگر تم شکر گزار ہو جاؤ اور تم عاجز و مسکین ہو جاؤ اور اس کے بندے بن جاؤ۔ حضرات گرامی، ایک مقام پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تائب بندے کی مثال دیتے ہوئے اپنے صحابہ کو فرمایا کہ ایک وہ مسافر جو صحرا کا مسافر ہو اور اس کی خورد و نوش کا سامان اور اس کی زندگی کی ساری متاع زیست اس کی سواری کے اوپر ہو، اور سستانے کے لیے وہ کسی سایہ دار درخت کے نیچے لیٹے اور اسے نیند آئے اور وہ سو جائے، سونے کے بعد جب اٹھے تو اس کی سواری غائب ہو، وہ کتنا پریشان ہوگا، کتنی تکلیف اور اذیت میں ہوگا کہ اچانک وہ دور سے دیکھتا ہے کہ اس کی سواری اسے مل جاتی ہے، تو کیا وہ شخص خوش ہوتا ہے یا نہیں؟ صحابہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ تو بڑا خوش ہوگا، اس کے تو نصیب بیدار ہو گئے، اس کے تو بھاگ جاگ گئے، اس کی قسمت چمک اٹھی۔ حضور نے فرمایا، ہاں وہ صحرا کا مسافر بھی خوش ہوتا ہے، لیکن اس سے بھی بڑھ کر تمہارے رب کو اس وقت خوشی ہوتی ہے جب کوئی گناہگار بندہ گناہوں کی زندگی سے تنگ آ کر اپنے رب کی بارگاہ میں جاتا ہے، تو اللہ کریم کو اتنی خوشی ہوتی ہے اس سے زیادہ کہ جتنی کسی مسافر کو ہوتی ہے۔ حضرات ذی وقار، آج پوری دنیا اور خصوصاً ملت اسلامیہ جس کرب سے اور جس مصیبت سے اور جس متعدی اور مہلک وبا سے گزر رہی ہے وہ سب کے سامنے ہے، آؤ مل کے اس کی بارگاہ میں توبہ کریں۔ جس کا یہ ارشاد ہے
कि फकुल तस्तगफिरु रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारा व यमदिदकुम बिअमवालिम व बनीन व यजअल लकुम जन्नातिन व यजअल लकुम अनहारा। तुम तौबा करो, अल्लाह करीम तुम्हारी सारी मादी मनफियतें और सारे जाहिरी व बातनी वसाइल मुहैया फरमाएगा। आसमान दुनिया से तुम्हारे ऊपर मोटे कतरों वाली बारिश नाजल फरमाएगा। तुम्हारे सारी बीमारियों को रफा फरमाएगा और तुम्हारी सारी हाजात को पूरा फरमाएगा। तो ये तौबा एक ऐसी इबादत है जो अल्लाह करीम को बड़ी महबूब और पसंदीदा है। हज़रत सैयदुना ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अत्तौबतु तौबतान, तौबतुल इनाबते व तौबतुल इस्तिहया। आप फरमाते हैं कि तौबा की दो किस्में हैं, एक है तौबा इनाबत और एक है तौबा इस्तिहया। तौबा इनाबत ये है कि बंदा अपने रब के गज़ब इकाब और खौफ की वजह से डरे और तौबा करे कि वो कहार है, जब्बार है, मुझे जहन्नुम का अजाब देगा। एक ये तौबा है और एक तौबा ये है कि मेरे रब के मेरे ऊपर कितने एहसानात हैं, कितने करम हैं, कितनी फ्यूज़ व बरकात हैं और कितनी मेहरबानियां हैं और मैं उसका कितना भटका हुआ बंदा हूं कि उसकी बारगाह में नहीं आता। ये तौबा तौबा इस्तिहया है। इस हवाले से जब इस मकाम पर बंदा तौबा करता है तो खल्लाक आलम इनाम ये अता फरमाता है कि फ़कत उसकी तौबा को कबूल नहीं किया जाता बल्कि उसके गुनाहों को नेकियों में तब्दील कर दिया जाता है। हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सैयदुना हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मैयत में एक अंसारी सहाबी की घर तशरीफ़ ले गए जो कि बीमार थे और उनकी इयादत के लिए नज़ा की कैफियत थी। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ग़ुलाम को देखा और देखने के बाद इरशाद फरमाया, तुब इलल्लाह। अब ग़ुलाम की कैफियत ये थी कि ज़ुबान से बोल नहीं सकता था, आँखों से हरकत नहीं कर सकता, जिस्म साकित और बेहरकत था। अब हुजूर ने जब ये फरमाया और इसके मुत्तसिल ही उस सहाबी की रूह उनके जिस्म से परवाज़ कर गई और वो फौत हो गए। हज़रत सैयदुना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला नो जो हुजूर की मैयत में हुजूर के पास खड़े हैं, हुजूर को देखा कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पे तबस्सुम है, उनकी तजहीज़ो तकफ़ीन हुई। बाद में जब सैयदुना उमर फ़ारूक की मुलाकात हुई तो आपने सवाल किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस मौके पर आपके चेहरे पे जो तबस्सुम था उसकी वजह दरियाफ्त करना चाहता हूँ। हुजूर ने फरमाया, जब हम तुम्हारे भाई की इयादत के लिए गए तो उसका वक्त करीब था, नज़ा की कैफियत में था। जब मैंने उसको कहा तुब इलल्लाह, अल्लाह की जनाब में तौबा कर ले, तो अब वो ज़ुबान से वो लफ्ज़ अदा नहीं कर सकता था, हाथों से इशारा नहीं कर सकता था, सर को हरकत नहीं दे सकता था, आँखों के पपोटे को हरकत नहीं दे सकता था। उसने आसमान दुनिया की तरफ देखा और दिल ही दिल में गुनाहों की तौबा की। अब उसकी पलक झपकने से पहले खल्लाक आलम ने उसके गुनाहों को माफ़ी अता फरमा दी। तो मुझे इतनी खुशी हुई, इतनी खुशी हुई और इसी खुशी में तबस्सुम हुआ। तो हज़रात दीवकार, आज मिल के दुआ करो कि अल्लाह करीम हमारी इस मुश्किल को निजात अता फरमाए और हमें इस बीमारी से निजात अता फरमाए और ये जो नागहानी आफत और मुसीबत हम पे चारों तरफ से आई हुई है, अल्लाह करीम इसको दूर फरमाए। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। मरकज़ी दारुल उलूम महमदिया गौसिया भेरा शरीफ से प्रोग्राम ज़िया शरीयत में आपके फ़िक्ही मसाइल के जवाबात लेकर दोबारा से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज का पहला सवाल है कि महर की शरई मकदार क्या है, कम से कम हद क्या है और ज़्यादा से ज़्यादा मकदार इसकी शरीयत में क्या मुकर्रर की गई। तो महर की कम से कम मकदार, वो तो हुज़ूर अकरम अलैहिस्सलाम ने मुकर्रर फरमाई है जो कि 10 दिरहम है और वज़न के एतबार से 31.5 माशा चांदी
یعنی دو تولہ 7.5 ماشہ یہ چاندی یا اس کی قیمت، یہ کم سے کم مہر کی شرعی مقدار ہے۔ آج کے ریٹ کے حساب سے اگر میں آپ کو بتا سکوں تو وہ 2,445 روپے، یہ حق مہر کی کم سے کم حد جو ہے وہ مقرر کی گئی ہے، اور جو انتہائی حد ہے وہ شریعت میں اس کو مقرر نہیں کیا گیا۔ نہ اللہ رب العالمین نے مہر کی زیادہ سے زیادہ مقدار متعین کی ہے، اور نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حق مہر کی زیادہ سے زیادہ مقدار مقرر کی ہے، بلکہ اس کو فریقین کی رضامندی کے اوپر چھوڑا گیا ہے، اور ہر خاندان اپنے مالی حالات کے پیش نظر جو ہے وہ اس کی زیادہ سے زیادہ مقدار کو متعین کر سکتا ہے۔ شرعی طور پہ اس کی زیادہ سے زیادہ مقدار متعین نہیں کی گئی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں جب لوگوں نے حق مہر کے تعین میں زیادہ سے زیادہ مقدار متعین کرنا شروع کر دی، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی انتہائی حد کو بھی مقرر کرنے کا ارادہ کیا، لیکن ایک عورت نے اعتراض کیا اور کہا کہ جب اللہ رب العالمین نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی زیادہ سے زیادہ مقدار متعین نہیں کی تو عورت کا یہ حق ہے، آپ کو یہ اختیار نہیں کہ آپ اس کی انتہائی حد کو مقرر کریں۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اس کی انتہائی حد کو مقرر کرنے سے اجتناب کیا اور اس ارادے کو ترک کر دیا۔ تو انتہائی حد وہ فریقین کی رضامندی پر چھوڑی گئی، اور کم سے کم حد جو ہے وہ 2 تولے 7.5 ماشے یا اس کی قیمت وہ مقرر کر دی گئی، یہ حق مہر کی کم سے کم مقدار ہے۔ لیکن اس میں یہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ لڑکے والوں کو دبانے کے لیے جو ہے وہ جان بوجھ کے زیادہ سے زیادہ مقدار متعین کی جاتی ہے تاکہ لڑکے والے دباؤ میں رہیں، تو ایسا بھی کرنا مناسب نہیں کہ دبانے کی نیت سے یا ان کو تنگ کرنے کی نیت سے بہت زیادہ مقدار متعین کر دی جائے، اور بالکل ایسا بھی نہ ہو کہ بالکل مختصر سی مقدار وہ مقرر کر دی جائے۔ شرعی حق مہر جو مقرر کیا گیا ہے اس سے کم تو بہرحال نہیں ہو سکتا، اور ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے کہ ہم اپنی شادی بیاہ میں جہاں لاکھوں روپے غیر شرعی کاموں میں خرچ کر دیتے ہیں، اور جب حق مہر مقرر کرنے کی باری آتی ہے تو کہہ دیا جاتا ہے کہ جو شرعی ہے جی، کم سے کم جو شرعی مقدار ہے وہی لکھ دیں، تو یہ بھی عورت کی حق تلفی ہے۔ حالات حاضرہ کے مطابق کم از کم اتنا حق مہر تو ضرور ہو کہ جسے عورت قبول کرتے وقت جو ہے وہ شرمندگی محسوس نہ کرے۔ تو کسی کو دبانے کے لیے بہت زیادہ مقدار معین کر دینا یہ بھی مناسب نہیں، اور باقی ہر جگہ پہ لاکھوں روپے خرچ کرنا اور مہر کے وقت بالکل مختصر اور کم سے کم شرعی مقدار متعین کرنا جائز بہرحال ہے، لیکن یہ مناسب نہیں، یہ عورت کی حق تلفی کے زمرے میں آتا ہے۔ تو اس میں یہ بھی ہے کہ عورت جو ہے وہ اپنا حق مہر اگر چاہے تو اس کا بعض حصہ اور چاہے تو سارے کا سارا اپنے خاوند کو معاف بھی کر سکتی ہے، اور عورت کی رضامندی کے ساتھ مہر کی ادائیگی میں تاخیر بھی کی جا سکتی ہے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کا دوسرا سوال پروگرام میں شامل کرتے ہیں۔ پوچھا گیا ہے کہ موجودہ دور میں گھر میں باجماعت نماز ادا کی جائے تو اس میں صفوں کی ترتیب کیا ہوگی، یعنی آج کل چونکہ کرونا وائرس کے پیش نظر مساجد کے اندر جماعت کی کثرت پہ پابندی ہے، تو علماء کی طرف سے بھی گھروں کے اندر ہی جماعت کے قیام کا مشورہ دیا گیا ہے۔ تو اگر گھر میں کوئی باجماعت نماز ادا کرنا چاہتا ہے اور گھر میں لڑکے بھی ہیں، لڑکیاں بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں، تو صفوں کی ترتیب اس طرح ہوگی کہ مردوں میں سے کوئی جو امامت کا اہل ہے وہ امام بنے گا، اور اس کے پیچھے جو مرد ہیں، اگر بڑے مرد بھی ہیں اور چھوٹے بچے بھی ہیں، تو امام کے پیچھے سب سے پہلے بڑوں کی صف ہوگی، اس کے پیچھے بچوں کی صف ہوگی، اور اس کے پیچھے عورتیں اور لڑکیاں جو ہیں وہ صف بنائیں گی۔
और अगर सिर्फ औरतें ही हो, एक ही मर्द हो और बाकी सारी औरतें हैं, तो इमाम के पीछे औरतें सफ बनाएंगी और इस अंदाज में घर के अंदर नमाज बाजमात अदा हो जाएगी और होनी चाहिए। एक और सवाल किया गया कि मस्जिद में अगर डिंगी स्प्रे किया जाए तो उसके बाद कालीन को धोना या फ़र्श को धोना ज़रूरी है या बग़ैर कालीन धोए और फ़र्श को धोए उस पर नमाज पढ़ी जा सकती है। तो डिंगी वायरस के स्प्रे में अगर कोई ऐसी चीज़ शामिल नहीं जो कि नापाक है, तो फिर उस कालीन के ऊपर और फ़र्श के ऊपर बग़ैर धोए भी नमाज पढ़ी जा सकती है, और अगर उसके अंदर कोई नापाक अज्ज़ा शामिल हों तो फिर लाजमी बात है कि कालीन को धोना ज़रूरी होगा और फ़र्श को भी धोना ज़रूरी होगा। हमारी मालूमात के मुताबिक तो उस स्प्रे में कोई नापाक चीज़ नहीं होती। मज़ीद तसल्ली के लिए हम आपको मशवरा देंगे कि किसी माहिर डॉक्टर से राबता करें और उससे पूछ लें कि क्या इस स्प्रे के अंदर कोई नापाक चीज़ शामिल तो नहीं है। अगर नापाक चीज़ शामिल है तो फिर उसको कालीन और फ़र्श को धोने के बाद नमाज पढ़ी जाएगी, और अगर उसमें कोई नापाक चीज़ शामिल नहीं है तो फिर बग़ैर धोए भी वहाँ नमाज पढ़ी जा सकती है। एक और सवाल किया गया कि साल मुकम्मल होने के बाद ज़कात अदा करना ये फ़ौरन ज़रूरी है या उसमें ताखीर की जा सकती है? तो फुकहाए किराम ने फरमाया है कि साल मुकम्मल होने के बाद बिला वजह ज़कात की अदायगी में ताखीर नहीं करनी चाहिए, बल्कि साल मुकम्मल होने के बाद फ़ौरन जल्द अज जल्द ज़कात को उसके हकदार तक पहुँचाना चाहिए। हाँ, अगर कोई उज़र हो तो उज़र के पेश नज़र ज़कात की अदायगी में ताखीर की गुंजाइश मौजूद है। एक और सवाल शामिल कर लेते हैं। एक भाई ने पूछा है कि आजकल ये बात चल रही है कि कुरान पाक को देखें तो उसमें से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुए मुबारक निकलता है, और अगर कुरान में से वो मुए मुबारक निकले तो किसी को ख्वाब आई थी और उसने ये कहा कि हुजूर अकरम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया है कि कुरान में तलाश करो तो तुम्हें मेरा बाल मिलेगा, उसको पानी के अंदर घोल के किसी मरीज़ को पिलाओ तो वो ठीक हो जाएगा। तो क्या ये दुरुस्त है? अगर बाल मिले तो क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही वो मुंह मुबारक होगा? इस बारे में शरीयत क्या कहती है? तो इस हवाले से गुजारिश ये है कि जब तक किसी भी चीज़ का हुज़ूर अकरम अलैहिस्सलाम की तरफ निस्बत वो वाज़े ना हो, उसको हुज़ूर अकरम अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब करना ये अपना ठिकाना जहन्नम में बनाने की तरह है। हुज़ूर अकरम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मन कज़ब अलैया मुतअम्मिदन फलयतबव्वअ मक़अदहु मिनन्नार, कि जिसने जानबूझकर मेरी तरफ झूठ मंसूब किया उसने अपना ठिकाना जहन्नम बनाया। तो जब तक कोई बाकायदा सबूत ना हो तो किसी भी चीज़ को हुज़ूर अकरम अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब नहीं करना चाहिए। तो ये ख्वाब खुदा जानता है कि किसको आया और फिर इसके दरमियान में रावी कौन हैं, हम तक कैसे पहुंचा। तो ऐसी चीज़ को खामखा हुज़ूर अकरम अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब करके अपना ठिकाना जहन्नम बनाना ये मुनासिब नहीं है। और फिर इसमें यह भी है कि जिसको ख्वाब आया ये हुक्म उसी के साथ जो है वो ख़ास होगा, और जो बाल मिला, हम ऐसे होता है कि तलावत के दौरान भी बाज़ औक़ात अपना बाल ही उस कुरान में गिरता है और फिर हम उसे बंद कर देते हैं तो बाद में हम देखते हैं तो वो बाल उसमें से निकल आता है। ज़रूरी नहीं कि वो हुज़ूर अकरम अलैहिस्सलाम का ही बाल हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें समझने की तौफीक अता फ़रमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को ये मसाइल समझकर इन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाएं। दुआ करते रहें हमारे लिए, हम आपके लिए दुआ करते रहेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी दुनिया और आखरत को बेहतर फरमाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।